तुम बाइक भी ले आई, दिल करे ना सोने का, फौरन से सो जाऊं बस में। Assalamu alaikum guys and welcome back to my channel. I know it's been an entire year, in fact saal se bhi zyada ho gaya ki I posted on YouTube. I have changed a lot, I know, but I'm back and I hope that I'm back for good and I hope that I keep on posting. Khair, aaj ki video jo hai, it is going to be a really interesting video because I'm going to be throwing it back a few days to when I went on a trip to Lahore and Islamabad with my friends. So this is part one of the series. इसमें मैं आपको लाहौर दिखाऊंगी and लाहौर to Islamabad दिखाऊंगी. उसके बाद you'll have to see the rest in the next video. But I hope that you enjoyed this part and I hope that you like it. And if you do, don't forget to like the video, comment, share with your friends and subscribe to this channel. Scene ये है कि कराची में बहुत तूफानी बारिशें चल रही हैं, फिलहाल रुकी भी है. और मैं दुआएं मांग रही हूँ कि बारिश रुक जाए. आई डोंट वांट टू फ्लाई इन द रेन. आई एम सुपर नर्वस एंड दिस इज़ माय फर्स्ट ट्रिप एवर विद माय फ्रेंड्स. सो आई एम लाइक रियली एक्साइटेड, बट यू नो दैट फीलिंग इनसाइड के जब आपको यकीन नहीं आ रहा होता कि फाइनली ऐसी कोई चीज़ हो रही है, मुझे वो फीलिंग आ रही है एंड आई एम जस्ट एक्सपेक्टिंग द वर्स्ट विच आई शुड नॉट फॉर श्योर. एनी वे, सी यू एट द एयरपोर्ट. sitting here and I'm about to unbox the earphones जो कि मैंने खोले नहीं थे, but अब मुझे elite feels लानी है तो मैं अभी खोलने लगी हूँ. ठीक है, ये मेरे फ़ोन के साथ आए थे लेकिन मैंने खोले नहीं थे. एक्चुअली है ये बहुत बड़ा आँखों का धोखा, जब आप आईफोन का डब्बा खोलते हो तो आपको लगता है आपको एयरपॉड्स दिए, लेकिन क्योंकि वो आपके सगे चाचे के बेटे नहीं हैं, वो आपको ये देते हैं तार वाली एयरफोन्स. ये सीन है. Okay, we're here now, and this is our room. It's cute. And this is the not so amazing view. I might wear a kurti, so in that case, okay, this feels weird, but we came to Reena's kitchenette. The food looks really good. These are some kind of chicken strips. Chicken. And this is some kind of pasta. Oh my god. Tum bol lo. उंगलियां हैं चिकन की. बट यू हैव टू डू इट लाइक शी डिड. शी सेड देखो ये मशरूम पास्ता एंड देन शी सेड ये है उंगलियां चिकन की. You can do it because it comes naturally with you. Yeah. I loved it. Everything is really good. Sana ne kuch nahi khaya, lekin the pizza
the pasta, the sandwich, everything. Amazing. Foodgasm ho gaya. Aur ambiance? Acha hai. It's calm, it's chill. I like it. You can see. Are you vlogging for me? Oh, thanks. I love you. Seriously pigging out on this trip. Yes. Don't be surprised if I gain like a lot of weight. Backup vlog, no. अच्छा जी हम आ गए हैं अब पैकेजेस मॉल एंड माय मॉम सेड दैट इट्स रियली एवरेज बट आई एम एक्चुअली रियली इम्प्रेस्ड इट्स रियली कूल आई डोंट इवन नो मेरी इसमें आवाज़ आ रही होगी या नहीं सना क्या ब्रिटिश लॉन्जरी स्टूडियो सुनो मुझे है अच्छा मुझे बताओ ना तुम्हारा ओपिनियन क्या है मॉल के बारे में सो फार फर्स्ट इम्प्रेशंस वी जस्ट एंटर्ड आई थिंक इट्स गुड मैं ये नहीं बोलूँगी कि डॉल्फिन सिटी ज़्यादा अच्छा है इससे इससे ज़्यादा अच्छा नहीं है वी लाइक इट I know I'm being super touristy, लेकिन मतलब this is new for me. Like मैं लाहौर 12 साल बाद आ रही हूँ, so. I don't know if you can tell just by looking at me, but I am so tired. I haven't slept properly. I just want to go back to the hotel and sleep. So freaking sleepy. लेकिन अभी इन लोगों ने शायद ओल्ड लाहौर जाना है. So our favorite thing about this mall is the smell, smell of shit. someone threw a diaper full of shit in nearby dustbin. It smells so bad. Yeah, how are exactly. people even eating and, in and, this? Food and the court? Funny part is, it's a food court. Don't smell. So it's the next day and we are where are we going guys? We're going to Old Lahore. We're going to Old Lahore and we don't know where exactly we're going to go and what exactly we're going to do but we just know ki hame pictures leni hai. Isliye hum itna acha acha taiyar hue hain. Aur ye light jo hai maine apne pure muh ke upar kar li hai. Nazar mujhe kuch nahi aa raha. Lekin अच्छा लग रहा है We're on Mall Road अभी और हम जा रहे हैं कहाँ जा रहे हैं हम ओल्ड लाहौर जा रहे हैं Do you see that building HBLT? No. It was so All the buildings here are really nice. It was huge. And I'm like really fascinated by this place. It's really beautiful and clean. Karachi, please get clean. Tenu takya hosh hi bhul gayi garam garam cha hath te dul gayi hath te dul gayi cha sajna aisi teri nigah sajna jaandi jaandi दस दी जा तू दिल दे विच की तेरे दिल दे विच की तेरे मैं सुनिया उच्चियां दीवारां रखियां नी तू दिल दे चार चफेरे नाले सांब के तुम बाइक भी ले आई अब हम आ गए हैं मीनारे पाकिस्तान मीनारे पाकिस्तान को दिखाओ मीनारे जीनिया दिख रही है सर ये है मीनारे पाकिस्तान और वहां पे क्या है जो भी है बहुत अब हम जाने वाले हैं आई थिंक अब हम मस्जिद के अंदर जाने वाले हैं इफ आई एम नॉट रॉन्ग I have no idea. Okay, we're going inside some this is Lahore Fort or Hazuri Bagh or something. Anyway, we're going inside, no idea. Chalo Sana ab batao hum kya karne lage hain.
हम फायर होने लगे हैं। इसको रेड फोर्ट जाना है, नहीं इसको लाल किला जाना है, दिल्ली में लाल किला इज नॉट इन लाहौर। लाल किला जाना है। शाही किले के अंदर भी बहुत सारी जगह है जो जाना। हम अब आ गए और हम अभी मुझे सना ने बोला जीनिया दरवाजा लॉक कर लो और मैं वाकई करने लगी थी ये वाला दरवाजा लॉक नॉन एग्जिस्टेंट। मेरी अम्मी को देखे कुछ हो जाएगा। गाइस आई थिंक दिस इज द एप्रोप्रिएट टाइम टू से बड़ा मजा आ रहा है शीश महल है। शीश महल हम आ गए हैं, हमें गाड़ी यही फेंक के चली गई है। ठीक है, हमें दो मिनट के लिए तो बड़ा मजा गाड़ी में घूम रहे यहाँ आके पता चला बस गाड़ी यहीं तक होती है। इतना ही मिलता है आपको 90 रुपीज रिटर्न टिकट में, यानी 45 रुपीज में इतना ही मिलता है आपको। और अब वापसी में हम फ़ोन करेंगे और वो आके हमें ले जाएंगे। बट वो मज़ा आ रहा है, जूते गलत पहने हुए बट मज़ा आ रहा है। वो हमने सब अंदर देख लिया और अब हम जा रहे हैं वापस बाहर। वेरी ब्यूटीफुल। अच्छा जी, फाइनली हम आ गए हैं मस्जिद के अंदर। ऊंचियां दीवारें रख ले इस दिल दे चार चफेरे। सो अभी चल रहा है फोटो सेशन। बहुत सारी खूबसूरत मस्जिद के साथ, और ये है हमारी बहुत सारी खूबसूरत मस्जिद। बहुत सारी खूबसूरत मतलब उर्दू तो, और मैं उनकी बहुत सारी खूबसूरत बेस्ट फ्रेंड। बहुत सारी खूबसूरत और इनकी बातें भी आपको एंटरटेन करती रहेंगी। इनके भी बहुत खूबसूरत, बहुत ज्यादा। मैंने भी पहने हुए और सब लोग हमें इस तरह देख रहे हैं। एक्चुअली ये तो लाहौर का फन है ना। इट वाज अ कंपटीशन। सॉरी नो योर्स लुक द बेस्ट। ये तो लाहौर का फन है, यहाँ पे लड़के छेर के जाते हैं। वो अलग बात है कि हमने लड़कों को जलील भी किया है खूब, लेकिन हाँ भाई जो कराची की लड़कियाँ होती हैं वो इस सब के लिए ट्रेंड होती हैं। यानी उनको दे आर यूज टू गाइज बीइंग इनअप्रोप्रिएट, सो दे नो हाउ टू डील विद देम। सो आई डोंट नो व्हाई इज दिस नॉर्मलाइज्ड हियर, बिकॉज़ कराची में तो नहीं होता इतना मुंह पे माशाल्लाह बोल के जाना। मतलब होता है लेकिन इस लेवल का शायद मैंने नहीं देखा वहाँ पे। लिटरली हमें कोई ये बोल के गया है। एंड आई नो शायद हो सकता है कमेंट से कुछ लोग मुझे बोले कि देख ले हमारी ड्रेसिंग। और मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर कोई लड़कियाँ और आना चाहती हैं, अकेले एक्सप्लोर करने आना चाहती हैं तो वो आ सकती हैं। अपने माँ बाप को ये वीडियो दिखाएं, आपको इजाज़त मिल जाएगी, बिकॉज हम अकेले आए हैं। एंड इंतजार करें आपके माँ बाप जीनिया मरियम खान वीडियो नहीं होता है ना। कभी कभी माँ बाप को होता है ना कि यू नो नहीं हमारे अब्रॉड चले जाए। भाई मेरे अम्मी अब्बू कभी भी मुझे नहीं आने देते, लेकिन वक्त के साथ साथ आई थिंक आप बोल बोल के आप पूरे ना अजियत में डाल देंगे। नहीं मुझे आने देंगे क्योंकि मैं आ रही हूँ, तो इन द एंड वो आने देंगे। आप पीछे पड़ जाएं, लेकिन आप उनको बताएं कि इट्स सेफ, यू नो इट्स ओके। हमारा बहुत प्यारा मुल्क है एंड हमें एक्सप्लोर करना चाहिए। वी शुडंट वेट कि हमारा कोई घर का मर्द हमें लेके आएगा। पहले की तरह सीन नहीं है, अब लड़कियां इंडिपेंडेंट हो गई हैं और आई थिंक लड़कियां आराम से आ सकती हैं। हम आए हुए हैं और मुझे अभी तक तो खैर एक ही दिन हुआ है वैसे, लेकिन अभी तक मुझे कोई भी अभी हम इस्लामाबाद वाले व्लॉग में बताएंगे आपको हमारा कैसा हुआ। लड़के तारते वो तो कराची में भी तारते, हम डील कर ही लेते हैं यहाँ पे भी डील। आई गेस यू जस्ट नीड टू बी वेरी स्ट्रॉन्ग इफ यू आर। लेकिन कुछ ऐसा नहीं है कि जिससे ना आप वो नहीं कर सकते, क्या कहते हैं, सनब्लॉक नहीं लगा देता यार, डील नहीं कर सकते। इनका जिंदगी का मसला है कि इनने सनब्लॉक, वैसे मैं लगा के आई थी अल्हम्दुलिल्लाह, याद ही नहीं दिलाया। So we're on our way to Islamabad now and we've actually been on our way for quite a while. अब कितना टाइम रह गया? दो घंटे रह गए और बाकी अपडेट आपको सना देंगे। She is waiting for the question कि कितना टाइम रह गया? दो घंटे। देखो सुबह से बदतमीजी नहीं करो तुम।
और रहमा जो है वो 2 घंटे से हम लोग इस गाड़ी में बैठे और 2 घंटे तो इसी पोज में ऐसे ही बीच में बैठी होती है। कभी कभी तो कुछ होता है तो आंखें बंद कर लेती है बस। हाँ ये बात है, लेकिन तुम्हें क्या मसला है? और मैं खुश हूँ। आप सो एनी कॉमेंट्स? नो आई एम गुड। ये थोड़ी खामोश मिजाज की है। हमारे गाड़ी के बिन बुलाए मेहमान ये जा रहे हैं हमारे साथ लाहौर से इस्लामाबाद, यानी फ्री में ट्रेवल कर रहे हैं। इज लाइक लिविंग इज और हर बेस्ट लाइफ, सोलो ट्रेवलर फ्रॉम लाहौर टू इस्लामाबाद। अब हम फाइनली पहुंच गए इस्लामाबाद। हमने दूसरी गाड़ी उठा ली है जो कि हम खुद चलाएंगे और दीज आर माई वेरी टायर्ड फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं। एंड वी आर ऑन श्रीनगर हाईवे एंड वी आर गोइंग टूवर्ड्स एफ सेक्टर वेयर वी आर स्टेइंग। अभी हम फाइनली पहुंचे हैं अपने गेस्ट हाउस एंड दिस इज आवर रूम। इट्स रियली रियली नाइस। इट हैज अ फ्रिज व्हिच इज अमेजिंग because we're going to be here for a few days. Kal hum kahin aur rahenge for 2 nights and then we'll be back here. This is me, it is I don't know if you can tell but I'm really tired, but I'm also really hungry. This is the room. Those are my friends. I really like the room. This is our bathroom. Don't know why I'm giving you a room tour. You know what I just realized? I just realized ki maine aap logo ko us room ka tour nahi diya. Oh, जबकि वो काफ़ी अच्छा था, देना चाहिए था, पर चले कोई बात नहीं। अब न्यू सिटी, इवन मोर एक्साइटिंग थिंग्स। ओके सो दिस इज द एंड ऑफ द लाहौर टू इस्लामाबाद काइंड ऑफ व्लॉग सिचुएशन। आगे जो इस्लामाबाद में होता है यू गोना हैव टू सी इट इन द नेक्स्ट पार्ट, बट आई होप यू गाइस एंजॉयड वॉचिंग एंड या If you want to see more, don't forget to subscribe so that you get to see the next video I upload with all my friends. Not all my friends, but like my best friends. So yeah, thank you so much for watching. Love is.